चैनल की से। मेरे सुनने वाले, देखने वाले दो दिन के वफे के बाद आज आपके लिए एक ऐसा वजीफा लेके आया मुरीदान की कॉलों की वजह से के जो हाथों अब दुश्मनों की वजह से परेशान हैं उनसे के के से नजात के लिए वजीफे का कह रहे थे तो वो वजीफ़ा आपके लिए ले कर आए हूँ उम्मीद करता हूँ अल्लाह तबारक वाता आला आप सब पर मेरे ऊपर हम सब के ऊपर आसानियाँ करेंगे और इन श्ला आपको ये वजीफ़ा पसंद आएगा और आप दूसरों तक शेयर कीजिए सदका जारी होगा दूसरों का भला होगा अरमुजमर का इसम मुबारक का वजीफ़ा करने से ालमो और हाजदों के शर्स से नजात मिलती है टाइटल और डिस्क्रिप्शन में आपने पढ़ लिया कि अलमुजम्म अल्लाह तबारक वाता के इस्माइल हुस्ना इस्माइल हुस्ना में से एक इसम है नाम है अलमुजम्मल की बेशुमार रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं अलमुजल का मैनी है जित देने वाला इस, इस मुबारक का विद करने से अल्लाह तबारक वा ताला और वाताजों के शर से हिफाजत फरमाता है इस, इस मुबारक का वजीफा करने से अल्लाह तबारक वाता से निकाल कर बुलंदियों और इज्जत अता फरमाता है या मुजर का वजीफा करने के बेशुमार फायद वैलु का इस मुबारक का वजीफा करने से सरकशों ालमो हाशदों के से नजात मिलेगी और इन श्ला इनशा दुआ कबूल होगी और ये इक्राम फरमाते हैं कि मंदरजा जैल दोनों इसमा को मिला कर या मोइो या मुजिर या मोइो या मुजिर या मोइो या मुजिर या मोइो या मुजिर का जिक्र करने से बहुत सी बरकत और फवाद होते हैं सुबह के इस मुबारक का वजीफा करते वक्त अव्वल मतलब शुरू में और आखिर में ग्यारह ग्यारह बार आपने द्रूद शरीफ पढ़ना है इस वजीफे को शुरू शुरु करने से पहले आपने इसको ग्यारह बार शुरू में दरू शरीफ और जब खत्म कर लें तो फिर ग्यारह बार दरू शरीफ पढ़ना है कोई भी दरूद शरीफ पढ़ सकते हैं अगर हजरत अगर दरुद इब्राहिमी पढ़ लेते हैं जो नमाज में भी पढ़ा जाता है दुआ में भी मांगा जाता है तो वो भी बेहतरीन है वो ग्यारह ग्यारह वक्त पढ़ लें और उसके बाद आपने वजीफा शुरू करने है और वजीफे को आपने एक तस्बी पढ़नी है मतलब सो दाना सो मरतबा सो मरतबा आपने मतलब एक तस्बी रोजाना पढ़नी है अगर आप दोनों अल्फाज को मिलाकर पढ़ते हो तो बहुत अच्छी बात है बहुत सी बरकत और फवाद हासिल होंगे या मोइज़ो या मुजिलो का या मुइज़ो या मुज़िलो सो मरतबा पढ़ना ज़्यादा नहीं है सिर्फ़ एक तस्वीर शुरू में ग्यारह मरतबा दूसरी फिर या मुइज़ो या मुजिलो का फिर ग्यारह मरतबा और अगर आप ये नहीं करते एक पढ़ना चाहते हैं तो आप इसको जो है या अल मुज़िलो अल मुज़िलो के नाम से पढ़ेंगे अलमुजिलो अल मुजिल्लो अलमुजिलो अलमुजिलो आपने इसकी एक तस्वीर करनी है और हसब जरूरत और हसब कम अज कम ग्यारह दिन या इक्कीस दिन या चालीस दिन या इससे भी ज्यादा अरसा या फिर उम्र भर के लिए आप इसे जारी रख सकते हैं पढ़ते रहेंगे इबादत है लेकिन जिस मकसद के लिए पढ़ रहे हैं उस मकसद के मुताबिक आपने पढ़ना है इन शह तब घर में भी बरकतें होंगी आपके हर जगह के ऊपर इज्जतें होंगी नौकरी वाले हैं तो आपके बॉस आपके साथ वाले कुलीग दोस्त वो सब आपकी इज्जत करेंगे अगर बिजनेस मैन है तो बिज़नेस के हवाले से जो आपके साथ तल्लुक़ रखते हैं वो सब आपकी इज्जत करेंगे और अगर कोई हसद करता है या आपकी गीबत करता है या आपके यूँ कहने जरे काटने की कोशिश करता है हर वक्त आपको नुकसान पहुंचाने की सोचता है दुश्मन तो ताला उससे नुकसान होगा आपको कुछ भी नहीं होगा आपका इन शचाओ होगा और शैतान मरदू से बचे रहेंगे शैतानी सोचों से बचे रहेंगे शैतानी ख्याल से बचे रहेंगे शैतानी लोगों से बच्चे रहेंगे बद किरदार लोगों से हासदों से जालमों से सब से बच्चे रहेंगे ये वजीफा करने से उम्मीद करता हूँ अल्लाह तबारकवा तला के हजूर जो भी मैंने ये वजीफा किया है पता है इसमें अगर कोई गलती कुताही हो तो यह बार ताला माफ़ कर देना और उम्मीद करता हूँ आपको ये आज का मेरा वजीफ़ा पसंद आया होगा दुआ के लिए हाथ उठा लें या रब ताला वा शरीक

बारेला बेटों के आबाद कर या अल्लाह बहन बेटियों के बेटों के नसीब अच्छे कर उनके घर आबाद कर बे औलादों को नेक औलादा फरमा बारेला हमारी दुआएं मंजूर कर गुनाहगार हैं बदकिरदार हैं खताकार हैं माफ़ी के तलबगार हैं आप ही माफ़ करने वाले हो आप ही बख्शने वाले हो बर आप ही आसानियाँ पैदा करने वाले हो हमारे ऊपर आसानी पैदा कर बर अपनी जात के अलावा किसी का मोहताज न कर या अल्लाह अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर या अल्लाह अपनी जात के अलावा किसी का मोहताज न कर, कर आमीन या रब्बल आलमीन गोसकटेनमेंट फाइव को सब्सक्राइब करें फिर शाह की जानब से असलम शेयर करें शुक्रिया